रीवा जिले से बड़ी खबर। 28 तारीख रात को 12:01। खबर के मुताबिक बिगौड़ी ग्राम की घटना। रात को 12 बजे किसी अज्ञात शख्स ने अपनी दुश्मनी निकालने के लिए ट्रक में लगाई आग। जानकारी के मुताबिक ड्राइवर जैसे ही गाड़ी के बाहर निकला, कुछ ही देर में किसी असामाजिक तत्व ने ट्रक में आग लगा दी और देखते ही देखते ट्रक धू धू करके जलने लगा। जानकारों की माने तो बहुत बड़ी घटना होने से बच गई और किसी की जान माल को कोई नुकसान नहीं। से आनंद फानन में वह जगह खाली कराई गई और पुलिस को बुलाया गया। पुलिस तफ्तीश शुरू कर दी है, पर अभी किसी भी व्यक्ति के पकड़े जाने की कोई खबर नहीं है। बहुत बड़ी घटना होने से बच गई। इसी तरह के अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये देख पूरा डीजल गिर रहा है, डीजल गिर रहा है गाड़ी से। फिल्टर गिरी गया।